क्या आपने कभी सोचा कि छींक आते ही हमारी आंखें क्यों बंद हो जाती हैं? इसका क्या लेना देना है छींक के साथ? तो देखो, जब हमारी नाक में धूल, परफ्यूम या कोई अजीब चीज घुस जाती है और वहाँ खुजली मचाती है, तो अल्लाह ने हमारे दिमाग को ऐसा बनाया है कि वो फौरन अलर्ट हो जाता है। दिमाग कहता है यह चीजें जिस्म को नुकसान दे सकती हैं, इन्हें फौरन बाहर निकालो। और फिर हमें आती है जोरदार छींक, ताकि वो नुकसानदेह पार्टिकल्स बाहर फेंक दिए जाएं। अब आंखें क्यों बंद होती हैं? तो जनाब, इसलिए कि छींक के साथ निकले गंदे पार्टिकल्स आंखों में ना घुस जाएं। इसीलिए तो छींक आने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह भी कहना चाहिए। बेशक अल्लाह बेहतरीन निजाम चलाने वाला है।